साउंड इफेक्ट्स, जो कि हमारी वीडियो को काफी ऑसम बनाता है, बट इसे ढूंढने में घंटों लग जाते हैं, फिर भी परफेक्ट साउंड इफेक्ट्स नहीं मिलता। इसीलिए आज मैं बनाऊंगा अपने खुद के साउंड इफेक्ट्स। सबसे पहले तो मुझे जो भी चीज मिली मैंने उसकी वॉइस को रिकॉर्ड कर लिया। फॉर एग्जाम्पल कीबोर्ड, माउस की वॉइस, ताली बजाना, चुटकी बजाना और इन झाड़ियों का हिलाना। कैमरा शटर वॉइस के लिए मैंने अपना मोबाइल फोन यूज किया और लास्ट में